बच्चे यहाँ आए, यहाँ पे एक दोस्त है, उसी को खाना वाना खाए। बिहार से बच्चे आए हैं, हम मेरा बॉर्डर से आया, बताओ। पूरा भारत, अभी तो ये छोटा वाला है, बड़ी वाली जब ये टीजर है, ये तो टीजर है। पूरी मूवी अभी बाकी है। जब पूरी मूवी चलेगी ना, बड़ा मजा आएगा। अच्छा, जितने भी अधिकारी लोग हैं, ऐसा मजा देंगे आपको हम कि जिंदगी भर याद रखिएगा। हल्के में ले रहे हैं क्या आप लोग? हल्के में नहीं लीजिएगा, झुकेगा नहीं, एकदम हल्के में नहीं लीजिएगा।